ଖରାପ ଲାଗୁଛି। ମତେ ଦଣ୍ଡି ସାରିଲା ଟାଇମରେ ମୁଁ ଏଥିରୁ କେତେ ବୋଝ ମାମା କହୁଥିଲା 5 ବୋଝ ଖାଇଦେଇଛି। ମାନେ ଏଇଟା ହଉଛି 5 ବର୍ଷ 6 ବର୍ଷ ତଳର କଥା ବୋଧେ 6-7 ବର୍ଷ ହବ। ଦଣ୍ଡି ସାରିଲା ଏଇଟା ବାଟିକି ରସ ହିଁ ପିଇଛି ଆଉ। हाय सांग माने मु हैप्पी मु लकी आमे दिवे आपण स्वागत करछा गुडे नुवा वीडियो को। हां सांग माने आपण मानकु बहुत बहुत धन्यवाद हम केते सारा भल पाबा दैथिबारो। तो सांग माने आपण मन तो देखि परछुन जे कोन अछि आज अछि काकेरा माने आज वर्षा पागो वर्षा तो होउची पूरा हरदम लघुचापटा होउची वर्षा तो बहुत जोर चलची तो इच्छा हला टिके काकेरा खाइबे तो चिंता कलु जे काकेरा सहित गोटे हे जो चैलेंज तो चलन तो पूरा गरम गरम काकेरा अछि पूरा संगे संगे एबे ही हेची। चलन तो टाइमर दबा 5 मिनिट भितर किए केतेटा खाई परुछ से विनर आ कोन आ 5 मिनिट भितर जे भी जल्दी खाइला से होची विनर। ताले चलन तो टाइमर दबा आ खाई की भाई को हराइबा। रेडी रेडी 1 2 3 5 मिनिट 1 पूरा भी दिया हेची। गरम अछि हाथ टेस्टी हां गोटे मिनिट वाला हे जाई टेस्ट पूरा अलग प्रकार लागुची। पागटा वर्षा पागो गरम गरम काकेरा वाह बढ़िया। हाँ वर्षा जितने जिन भी हो तो गरम खान खान हेतु तत्पर आइटम बढ़िया लगे। बड़ा ठंडा लगुची दुर्गा गरम लाग मतलब सम चलजी अलग टेस्ट मस्त मजा लगे नगद गरम गरम मालटा ना साइंस साइंस बना है खाया पूरे इतना दिन लगेगा Sudah. Kalau sudah. Bisa aku sih 5 menit itu loh. Dole kayak pakai gitu. Pakai itu ada apa? Pakai itu bisa lihat aja, nah. Mau kita mau kau itu.
କମିଟି एक बात बोलो तो देखो मोर गोटे आ ये हाफ अच्छी भाई दुईटा गोटे हाफ अच्छी एक्चुअली मु विनर भाई भाई गोटे पनिशमेंट दवा मुझे गपी गपी खाई सरीला से जीतीगला से मुझे कथा होता सहित कथा ही कचरी खाऊ तो कथा ही खाई गोटे आगे खाऊ चलते सब सफा करके पनिशमेंट राउंड पालन देखा चलते ताले सांग मैंने जानी तो मु जीती भाई हारी तो भाई आज मुझे गोटे बढ़िया पनिशमेंट आनी कौन पनिशमेंट नब ना नबनी आम सब रेडी रेडी तो जहाँ दब सब चल दबार अच्छे तुम भाई आम ठकियार ना ताले भाई देखु गोटे गछ आणिकी आसी आपण कैमेरा देखा जाऊँ कि नहीं देखु भलसे गोटे बढ़िया गछ आपण मैंने भी आनले कहते टिके खाइबे टिके जो कांदिया पत्र खाइला देखि आपण कांदिया पत्र टिके गले टिके खाइबी एटा किंतु गछ नुह गोटे तार छोट डाल माने छोट डाल भी कह जीवनी हाँ से भाया छोट गछर येटा शाखाटा तो एथुरु भाई को खाया पड़े यहाँ हूँ हरड़ पत्र हरड़ डाली जो खाऊँ आप जानते से गछर पत्र तो मुझे भाविली कौन देवी तार भाविली ये गोटे देले हम तो से भाई को दबा यार पनिशमेंट देखु हरड़ ना आउ कौन एडे एडे पत्र देखु एटा हूँ हरड़ा पत्र एतिक जिनस देख मुझे पुणी छाड़ी मझी तीक केवल देली तुमको देखु आम दबा यही सब तीक खाए 1 2 3 4 चारोटी शाखा अच्छी गोटाए 3टी लेखे पत्र अच्छी 4 3 12टा पत्र खाईदियो खत्म धर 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 जमती हेल्ले खाईदियो जल्दी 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 खाईदियो खाओ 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 ये किसी नहीं खाओ जल्दी धुआ है पानी लगी देख भलसे माने से निजे गोटे पत्र खाइला गोटे कांदिया पत्र गोटे अधिका खाइला गोटे केवल खाइला से मत जेत पत्र मैं भाबन जे ठक केते चेष्टा करियो यदि हेला खाइबा नहले कोन छडवा छेली तो खाओ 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 जल्दी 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 सबुतिक गोटे साइड रो एकाथरे तो पार्टी ये करी खाइबा आ एमती गोटे गोटे खाइले केते दिन में खाइबा राति पे जो मत लागिले वो नुआ स्टाइल ले खाऊ देखी मजा आसीगला खराब लगे मत दंडी सारा टाइम मुझे बोझ मामा कहला 5 बोझ खाई माने एटा हूँ 5 वर्ष 6 वर्ष तलर कथा बोधे 6-7 वर्ष हम दंडी सारा रास्ता रसड़ा पीड़ बाटिकी रस ही पीछे रसड़ा पीड़ चल पीड़ पार पीड़ पटर चुबेबू ठीक है हाँ हाँ ठीक अच्छे भाई भी खाई जी मुझे भाई भाभी मुझे 4टा मुझे भाई खाई खाई 2टा बोधे खाई आ 2टा खाइबे कि जहाँ सी तो खाई 4टा से धन्यवाद भारी हार्ड लगुच रस भी पटर खाई कष कष पोड़ुची बैटरी कर पोड़ुची भाई कर ट्राई कर लंका तो पोड़ुची भाई खाऊनु ना मु खाइबी मु खाइछि जति खाया କଥା मु खाइछि रसड़ा जो चलो तो भाई तो एमती चौथे आम अपेक्षा कले वीडियो बहुत लंबा हो तो से जदि आम वीडियो आपन को भल लगुच ताले प्लीज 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 लाइक करेंगे शेयर करेंगे आउ कमेंट्स करी जणाइबे केमती आम वीडियो आपण मन को लागुच आउ प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करेंगे आउ बेल आइकन को दबाई देवे आम समस्त वीडियो नोटिफिकेशन प्रथमे पाइबे चलतु ताले आउ गोटे सुंदर नुआ वीडियो रे देखा से पर्यंत जय जगन्नाथ।